पास ओप्पो रेनो 15 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप क्लियर वॉइस यानी कि बैकग्राउंड नॉइज़ कैंसलेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। इसके लिए आप सेटिंग पे जाएँगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको क्लियर वॉइस का ऑप्शन मिल जाएगा, आप क्लिक कर लेंगे और इसे ऑन कर लेंगे। अब ऑन करने से यहाँ पे आस-पास की आवाज़ नहीं आती है, आपकी जब बातचीत हो रही होती है किसी से, क्लियर एंड क्रिस्टल वॉइस जाती है। और अगर आप यहाँ पे ग्रुप कॉलिंग कर रहे हैं, कॉन्फ्रेंस कॉल कर रहे हैं या फिर स्पीकर ऑन करके आस-पास के लोग बात कर रहे हैं, तो उसमें कभी-कभी प्रॉब्लम क्रिएट होती है, क्योंकि जैसे हमने नॉइज़ कैंसलेशन कर दिया, तो सिर्फ़ आपकी आवाज़ जाएगी और आस-पास के लोगों की कम जाएगी। तो जब आप ग्रुप कॉलिंग कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप इसको बंद कर लेंगे और अगर आप नॉर्मली अपने खुद ही बात कर रहे हैं, तो आप इसे ऑन करके यूज़ कर सकते हैं। तो बिफ़ोर एंड आफ्टर इफ़ेक्ट आप देख सकते हैं। आप इसको सुन लेंगे, ठीक है? आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे जितना भी बैकग्राउंड में नॉइज़ आ रहा है, वो ऑफ करने से आता है और ऑन करने से कुछ इस टाइप से क्लियर वॉइस आती है। आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।